ला दे दे क्लास में अरे नोट क्लास पकड़ने वाला कुछ भी दे दो यार। नोट क्लास के ये तो क्लास इन्होंने निकाल लिया होगा। मैं सारा सामान निकाल ले लूंगा ना। इधर जॉइंट नहीं है कि बिल्कुल एंड से निकाल रहे हो? हाँ पहले लगी, मुझे लग रहा है पहले भी लगा रखी है ना। ठीक वाला देगी जब वो होगा। ओ भाई साहब वैन में ना बाद में लगा देंगे। अरे लगा दो यार। अरे जाते रहे तो यार ऐसे नहीं तो खुला हुआ ही है। लग जाएगा एक बार में कलेक्ट करूँगा ऐसा लगाओ इसके आगे तो सही यार। ज़्यादा अंदर नहीं है, थोड़ा बाहर रखना। एक दूर निकाल दो। उससे क्या रख निकल जाएगी यार। कहाँ कहाँ से थी नहीं वो कहाँ नहीं मारना ये पूछ मत। ये मत कुछ कहाँ मारने कुछ कहाँ नहीं मारना। क्या बड़ा जरूरत नहीं है। ला रुको जा, मुझे पता है तू पागल हो गया। कैसे रात हुआ नहीं तुझे कुछ? तो सकता सोने में ना हो। ठंड तो इसीलिए होती है। हो जाता है पर सर्दी हुआ नहीं मजा। ठंड में गर्मी का कितना मजा आता है। तो ठीक हो अब तक ऐसे रखो करो। अरे हिलामा तो बहुत मुश्किल से टिका हुआ। पीछे से बात पीछे से लगा नीचे का नीचे पकड़ इधर से दिखा बस। ये बहुत डेंजर चीज है यार। एकदम से दो गाड़ी जैसे उस दिन उसकी गाड़ी ठुकी थी हमारे संदीप की बैट्समैन की। अरे वो बैट्समैन से ऐसे घुमा रहा था एकदम से वो आगे छोड़ के वो तुम्हें भी तो बताता हूँ कस्टमर याद है तुमसे या देखने भी लाइट वाइट फोल्ड अंदर गाड़ी वही तो कब बैट्समैन को फूटी थी। अभी जो फूटी है अभी जस्ट नहीं अभी फूटी है एक की लाइट। टाइम डिग्गी पिग्गी फोन खा के ले आ रहा हूँ। मेरे ख्याल से टाइम हो गया पानी लाऊंगा भी होगा यार। जिंदगी में पहली बार का काम करा तुमने। कल कर ली भाई वो पानी के लिए तुम इससे पहले मैंने पानी नहीं पिलाया। नहीं यार आज की बात कर रहा हूँ। ये बात तो भाई अब नहीं बड़े लगते मुझे। पहले पीने के से एक नंबर आती है भाई मजा आ जाती है। पानी के लिए पहले एक नंबर आती है धन्यवाद। अंदर बात तो फोन से पुस्तक पानी की आदमी आज सैलरी आए पैसे मिले सैलरी बोलते हैं इसकी 30-31 तारीख को आती है तो मजदूरी आ रही है भाई 30 दिन हो गया तो देखो क्या
यार पहले पापा ने तो बहुत ही बाद में था। उनकी छुट्टियाँ भी तो इतनी एडवांस कर दी है। छुट्टी करते कहाँ है संडे मंडे संडे सब लगा देते हैं बैंक से। हम तो घर में लेते हो तो करते ही नहीं। छुट्टी लिखते करते नहीं कहाँ हो, हो? लिखते नहीं हो तुम। रजिस्टर में तो है ही। एडवांस मिलना पैसों का नहीं मिलना। छुट्टी मिलेगी सारे एक साथ क्यों जोड़ेंगे? भाई चलो बदबू कितनी गंदी आ रही है माँ का पेड़। मुझे इतनी खतरनाक बदबू आ रही है। अब एक ने बहन उंगली फंसा ली ऐसी पता नहीं कोई वॉल के अंदर ऐसे पाइप के अंदर उंगली घुस गई निकाली नहीं रही। यार वो बिल्ली वाला कितना खतरनाक है, वो 4 बिल्ली घुस जाती है उसमें मशीन में। देखा तो ब्रश मार के मारो, भूल गया जितनी देर माल तुम्हारा फैल नहीं रहा तो है। उन्हें काट के निकाल दिया वो। जब तो लीकेज नहीं दी है यही तो लीकेज नहीं दिया। और माल पिघलाएंगे माल तो निकल जाएगा जब से तो निकल सब पिघलाएंगे। चिकनाहट जब तक नहीं आती है ना तभी रिक्स रहता है। चाप पे चिपकने लगेगा पाइप पाइप पाइप। तो भाई कल जाना है ट्रेनिंग में? मैं बता दूंगा यार। अगर कल नहीं जाना होता ना परसों जाते तो मैं चला जाता। दिमाग खराब हो गया। मैं एकदम से बताया परसों 2 दिन से कोई बात नहीं। ये वाला मारो तो ये सबसे ऊपर वाला मार। ये भी लीकेज है। हाँ ये लोड़ा लसन लीकेज है। बरस ये रगड़ क्या उसकी दूरी बनाए रखे बरस। चलो ठीक है उसका सारे मारने वो सारे मार इधर से मार ब्रश। तुम्हें हिट अच्छा